नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल प्रवीण यूपी वाले में। दोस्तों आज की इस वीडियोज़ में हम एलोवेरा के बारे में बताने जा रहे हैं। इसके कौन कौन से लाभ हैं, उस सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। दोस्तों, एलोवेरा एक छोटा पौधा होता है। ये पौधा औषधीय गुण के लिए विख्यात है। इस पौधे की लंबाई 60 से 100 मीटर तक होती है तथा इसका उपयोग में लाया जाने वाला भाग एक गूदेदार और रसीला होता है। इसकी पत्तियां एकदम हरी होती हैं, या हम कह सकते हैं कि ये स्लेटी कलर का होता है। परंतु कुछ प्रजातियां ऐसी होती हैं जिसमें ऊपरी और निचले भाग में सफ़ेद धब्बे पाए जाते हैं। एलोवेरा की पत्तियों के किनारे भाग पर एक आरी की तरीके से दांत उपस्थित होते हैं। चलिए दोस्तों, अब इसके रोगों के बारे में बताते हैं, कौन कौन से रोगों में ये एलोवेरा काम करता है। दोस्तों, नंबर 1, खांसी जुकाम। एलोवेरा खांसी जुकाम में बहुत ही असरदार काम करता है, लेकिन आपको ये पता होना आवश्यक है कि एलोवेरा का खांसी जुकाम में किस तरीके से उपयोग करें। सबसे पहले आपको एलोवेरा के पौधे का जूस निकालना है। इसके बाद एलोवेरा के जूस के साथ सेंधा नमक मिलाकर राख बना लें तथा रात को सुबह शाम 5-5 ग्राम मुनक्का के साथ सेवन करें। आपको सर्दी जुकाम में जल्दी आराम मिलेगा। नंबर 2, सिर दर्द। दोस्तों, सबसे पहले आपको एलोवेरा का जेल ले लेना है तथा इसमें थोड़ी सी मात्रा में दारू हल्दी का चूर्ण को मिला लें तथा इसे गर्म करके पीड़ा वाले जगह पर लगा लें। आपको जल्दी ही आराम मिलेगा। और नंबर 3 है दोस्तों, मुहासों के लिए। दोस्तों, मुहासों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है ये। यदि आप भी मुहासों से परेशान हैं तो आप एलोवेरा जेल तथा पपीते के पेस्ट को मिलाकर आप अपने चेहरे पर लगाएंगे तो मुहासों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और कमेंट करिए और बताइए कि वीडियो कैसा लगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। धन्यवाद।